संभोग के दौरान स्त्री की योनि से आवाज आने लगे तो समझ जाना स्त्री तृप्त हो गई है। बिना शादीशुदा वाले लोगों की तुलना में शादीशुदा लोगों के हस्तमैथुन करने की संभावना अधिक होती है। साइकोलॉजी के अनुसार कुंवारी लड़कियां पहली बार संबंध बनाते समय बहुत ज्यादा आवाज निकालती हैं। महिलाओं के स्तन दबाने पर जो ऑक्सीटोसिन रिलीज होता है और वही सेन गले लगाने पर भी रिलीज होता है। महिलाएं पुरुषों के मुकाबले लगभग दोगुनी पलकें झपकाती है। फर्क तो उन्हें पड़ता है जिनके पास एक हो, उन्हें क्या फर्क पड़ेगा जिनके पास हजारों हो। यदि संभोग के दौरान योनि चाटने, लिंग चूसने की प्रक्रिया एक दूसरे के साथ करते हैं तो इसे चिंता व तनाव दूर करने में काफी ज्यादा फायदा मिल सकता है। काली और लाल साड़ी पहनी हुई महिला हजारों महिलाओं के बीच में भी पुरुषों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर सकती हैं। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि महिला यदि गर्भावस्था में शराब पीती हैं तो उसके बच्चे को कई तरह के रोग हो सकते हैं। अगर कोई महिला या पुरुष आपको कॉपी करने लगता है तो इस बात के काफी ज्यादा चांस है कि वह आपको पसंद करते हैं। अगर यह सच है कि हर लड़की पैसों पर नहीं मरती तो यह भी सच है कि वह लड़का जिस्म पर नहीं मरता। जो महिलाएं शारीरिक रूप से स्वस्थ नहीं होती है, मतलब जो महिलाएं कमजोर और पतली होती है, तो वह महिलाएं अपने पति को संबंध बनाने के दौरान संतुष्ट नहीं कर पाती है। मनोवैज्ञानिक कहता है एक औरत को सेक्स के दौरान शायद उतनी खुशी ना मिलती हो, उससे कई ज्यादा खुशी मर्द के मुंह से योनि चटवाने से मिलती है।